नमस्कार। आज हमारे स्वास्थ्य क्रांति के तहत सेशन जिसका शीर्षक होता है सिर्फ 6 मिनट सुधारे आपके सेहत में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर अभिषेक रंजन आप सभी को स्वागत करता हूं हमारे इस सेशन में। आज हम बात करेंगे इस विशेष तौर के ऊपर खांसी पर। ये खांसी जो 6 से 8 हफ्ते यानी 1.5 से 2 महीने या उससे ज़्यादा रहती है और जिसका कारण आप कितने भी कफ सिरप पी ले नहीं जाता। खांसी अमूमन ऐसी होती है जैसे आपको लगे कि गले में कुछ ना कुछ कभी ना कभी फंसा हुआ सा रहता है और ये एक झिझक जो गले के अंदर रहती है, लगातार लगे कि कुछ फंसा सा है, निकल नहीं पा रहा। बहुत कोशिश करने पे लार की तरह कुछ हल्का फुल्का निकलता है, एकदम सलेविया की तरह, पानी की तरह कुछ खखार या वो भी ना आए। लेकिन ये झिझक इतनी होती है कि बार बार 4-5 बार खांसी होती है, वो भी एक साथ, जैसे ऐसे खांसी हो और लगे कि कुछ फंसा है, निकल नहीं पा रहा। और ये खांसी 1.5 महीने या 1.5 महीने से ज़्यादा हो, यानी 6 सप्ताह से ज़्यादा, तो हो सकता है कि ये कफ आपको पोस्ट नेजल ड्रिप के चलते हो। अब पोस्ट नेजल ड्रिप क्या है? बहुत भारी शब्द लगते हैं इसको सुनने में, लेकिन देखिए क्रोनिक कफ यानी जो कफ 1.5 महीने या 1.5 महीने से ज़्यादा की है, 6 सप्ताह या 6 सप्ताह से ज़्यादा, उसके बहुत कम कारण पाए जाते हैं। गैस के चलते भी कफ हो सकती है, इस्नोफिलिया की भी कफ रह सकती है, या एलर्जिक कफ, एस्थमेटिक कफ भी हो सकती है। ये सब चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन ये विशेष कफ में एक दिक्कत ये होती है कि हमेशा आपका गला बजा सा रहेगा। आपको लगेगा कि गले में कुछ ना कुछ अटका हुआ सा है, जिसके कारण आप बहुत कोशिश करेंगे कि गले की दिक्कत दूर हो। आप ऐसे करते नहीं, लेकिन गला कभी साफ नहीं होगा और जब खांसी आएगी तो आप परेशान हो जाएंगे। कहीं भी खांसी शुरू हो जाएगी और एक साथ 6-7 बार आप खांसेंगे, लेकिन गला फिर भी फंसा रहेगा। अब इसमें आप चाहें तो बहुतियात कफ सिरप पी सकते हैं। आप कहीं कफ सिरप चाहें आप दवाई दुकान के थ्रू लें या आपके किसी चिकित्सक ने बताएं उनके थ्रू लें, लेकिन इसका इलाज कभी कफ सिरप नहीं होता। ये आपके नेजोफेरिंग्स और ओरोफेरिंग्स के बीच में, यानी नाक का जो हिस्सा मुंह में आकर के अंदर से मिलता है तालू के ऊपर, उस हिस्से में अगर आपके कहीं ना कहीं सिक्रीशन या खखार नाक की तरफ नीचे की तरफ ना आकर अंदर ही अंदर बाहर की तरफ जाए, तो वो बार बार इरिटेट करती है, बार बार परेशान करेगी आपके गले में, जिसका कारण ये बनेगा कि गला आपके बार बार कोशिश करेगा कि उसे दूर करें और वो कफ दूर नहीं हो पाएगा। मोटा कफ जमा रहेगा नाक के चलते। अब जिसकी देन होगी कि आपका खांसी बार बार आएगा और ये जाएगा नहीं 1.5 महीने या 1.5 महीने से ज़्यादा। अब इसका इलाज मात्र एक और बहुत सहज सा इलाज है जिसे हम लोग जानते नहीं अमूमन। इसका इलाज केवल और केवल नजाल स्प्रे है, नाक का स्प्रे, एजालास्टिन, फ्लूटिकाजोन। ये मॉलिक्यूल्स हैं जो नेजल स्प्रे में आते हैं। सुबह शाम दोनों नाक में आपको लेनी रहती है। बहुत सारे ब्रांड्स के आते हैं, फुरामिस्ट एजेड आता है, फ्लू ब्लॉक एजेड आता है, स्पायरोफ्लूट ए आता है, एजीफ्लो आता है। बहुत सारे कंपनी के बहुत सारे ब्रांड हैं। इसे अमूमन 1.5 से 2 महीना लेना होता है, या 1 से 1.5 महीने आपको कितनी खांसी है उसके ऊपर निर्भर है। और इसके प्रयोग से आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं ना कि आपकी गले में जो फंसा फुसा सा आवाज़ है और आपको दिक्कत हो रही है, ये कम होगा, बल्कि इसके बहुत ज़्यादा और फायदे हो सकते हैं। बहुत सारे शुगर सिरप, बहुत सारे कफ के सिरप, बहुत सारी ऐसी चीज़ें, एलर्जिक, इन सब से आप बच सकते हैं केवल और केवल एक नाक का स्प्रे लेकर के। तो ये नाक का स्प्रे आपके खांसी को दूर करने में बहुत तरीके से मदद कर सकता है। और सुबह शाम बस इसे 1 महीने से 1.5 महीने लेने के बाद जबरदस्त आराम मिलेगा। आराम आपको हफ्ते 5 दिन से या 1 हफ्ते में ही मिलने लगता है, बशर्ते आप ये जाने कि नाक के स्प्रे में आपको नाक के अंदर जो आम स्प्रे है उसे हम डाल करके जोर से खींचते हैं। इसमें खींचना नहीं होता, नाक के अंदर डाल करके बस इसे मारना है और ये अपने आप दोनों नाक में चिपक जाता है। दोनों साइड अगर एक बार लेंगे, मॉर्निंग में और इवनिंग में, दोनों तरफ, बस इतना ही अगर आप 20 दिन से 1 महीना करें तो आपकी ऐसी खांसी जो पोस्ट नेजल ड्रिप के चलते हैं, क्रोनिक कफ के अंदर आती है, यानी 1 से 1.5 महीने या उससे ज़्यादा की खांसी जिसमें हमेशा गला बजा सा रहता है, वो आपका पूरी तरह से ठीक हो सकता है। तो ये था हमारा छोटा सा शीर्षक स्वास्थ्य क्रांति के तहत। जो उम्मीद है कि इस जानकारी से आप सभी का लाभ होगा। तो मैं डॉक्टर अभिषेक रंजन अगले सेशन में सिर्फ 6 मिनट सुधारे आपके सेहत में नए एपिसोड के साथ फिर से हाजिर होंगे। जय हिंद, जय स्वास्थ्य क्रांति।